तो गाइस अपने फ्री फायर में एक नया इवेंट आ चुका है जो कि है एक ग्लूवल। नया वाला ग्लूवल आ चुका है अपने इसमें कहा गया इवेंट ये रहा। इसमें अपने ग्लूवल की स्किन है, पेन का स्किन और लूट बॉक्स है। अब देखते हैं क्या होता है। राउंड 2 किधर हो रहा है इधर Round 3 दे दे यार डायमंड वाउचर तो क्या कर रहा हूँ मैं। Round 4 Round 5 लूट बॉक्स मिल जाएगा। साइज यार डायमंड कम पड़ जाएगा यार। किसमें होना चाहिए ग्लूवल। अरे यार साला किधर जाऊँ। पेन गाइस डायमंड कम पड़ेंगे। गाइस ग्लूवल। अरे यार इसके बाद वाले में ग्लूवल है। इसमें ग्लूवल है साला। ज़्यादा खराब पाऊंगी। गाइस चलिए कलर करते हैं। कर लिया है कहा गया वो इवेंट जिसे अपना लास्ट बचा है। अब राउंड 5 क्या किया आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले लूट बॉक्स पाते हैं। लूट बॉक्स मिला मेरे को बहुत कतई आग वाला लूट बॉक्स मिला। ये क्या लूट बॉक्स है गाइस। ऐसा लूट बॉक्स तो इंडियन सिनेमा में पड़ा। ये वाला लूट बॉक्स क्या जहर लूट बॉक्स है। अपने को एक और चीज़ मिली है जो कि ये ग्लूवल। ग्लूवल है भैया। क्या ग्लूवल है। इस ग्लूवल के इंतज़ार था जो कि आ चुका है। ये हो ये वाला मेरे को खासे लगा। मैं निकाला था ये वाला तो ठीक है यार। ठीक है ये वाला ही चलाता यूज़ कर सकते। ये ठीक है। ये तो बहुत दम वाली बात नहीं थी। ये आया ओपी वाला ग्लूवल। और अपने को गाइस पेन मिला है। पेन चला ओपी है। पेन खास नहीं पर एक नंबर है। देखो अपने का ये गोल्डन पेन था जो 500 डायमंड रॉक में आया था। और ये प्री ऑर्डर वाला पेन। ये पेन तो फ्री वाला है। और ये है ओरिजिनल पेन गाइस। पेन की क्या बात करें उतनी कम है। तो गाइस आपको मैं क्या करूँ आपको ग्लूवल दिखा देता हूँ। कैसा क्या ग्लूवल है कोई नहीं है इसलिए मैं ग्लूवल दिखा देता हूँ। और ये ग्लूवल है अपना ओपी। देखते हैं आप ग्लूवल।
ओके बाय, आज बाय बाय गाइस, बाय बाय।